3 स्टडी हैक्स जो कोई तुम्हें ऑनेस्टली नहीं बताता। हैक नंबर 1, पढ़ाई स्टार्ट करने का वेट मत करो। बस 5 मिनट के लिए स्टार्ट करो। 90% चांसेस है तुम कंटिन्यू करोगे। हैक नंबर 2, नोट सुंदर बनाने में टाइम वेस्ट मत करो। एग्जाम में मार्क्स कंटेंट के मिलते हैं, डेकोरेशन के नहीं। हैक नंबर 3, हर चीज मत पढ़ो। PYQs उठाओ और वही टॉपिक्स पे फोकस करो। सिंपल सा सीक्रेट है, स्टडी स्मार्ट नॉट लॉन्ग। अगर तुम स्टूडेंट हो ये फॉलो करो और ऐसे और सीक्रेट्स के लिए फॉलो द सीक्रेट गुरु।